આરોપી પાસે પંદર હજાર રોકાણકારો હતા અને તેમના પાસેથી તેણે એકસો કરોડ રૂપિયા મેળવ્યા હતા આ રોકાણકારોને કહેવામાં આવ્યું હતું કે તમને રોજના ત્રણ તમારી મૂડી પર વ્યાજ આપવામાં આવશે આરોપી આજે સીઆઈડીની કસ્ટડીમાં છે વિગતવાર વાત કરવી છે વધુ એક ગુજરાતમાં મોટા ભોપાળાની વૈષ્ણવજન તો તેને કહીએ જે

આવા વિચારોનો સાથે કેટલાક લોકો જીવતા હોય છે ને તેમને છેતરવા માટે પણ આ રાજ્યમાં બીજા બાજુ ઓછા નથી પડ્યા પાલનપુરમાંથી એક નિરંજન શ્રી નામનો બેજાબાજ જે સીઆઈડીની આર્થિક ગુનારી શાખા છે તેના જપાટે ચડ્યો છે આરોપી છે તેણે ઓક્ટોબર બે હજાર તેવીસમાં નાવ સ્ટાર્ટ નામની એક કંપનીની સ્થાપના કરી હતી અને તેમના એજન્ટો મારફત તે પ્રચાર કરતો હતો સેમિનાર રાખતો હતો અને પોસ્ટરો પણ છપાવતો હતો આ રોકાણકારોને કહેવામાં આવતું હતું કે રોજના ત્રણ ટકા તમને વ્યાજ મળશે મતલબ બહુ ટૂંકા દિવસમાં તમારી જે મૂડી હશે તે ડબલ થઈ જશે આ ભેજાબાદ ધીરંજન શ્રી માળી છે તેના વિરુદ્ધમાં સીઆઈડીએ ગુનો પણ દાખલ કર્યો છે ग्री सूरत करी बेजाबाद शाखा पोलिस हिमांशु वर्मा अलग अलग खुलासा आ, इसमें एक स्टार्ट वे, आ, करके एक एम स्कीम जो है वो आ, ये बनासकाठा में चल रही थी आ, जिसको जो सीआईडी क्राइम के ध्यान पे आया था जिसमें दिसंबर के पहले हफ्ते में एक गुना जो है वो रजिस्टर किया गया था जिसमें मेन जो आरोपी हैं वो निरंजन शिमाली और प्रफुल्ल मकवाना है तो इसमें जो ये निरंजन शिमाली है ये मतलब तो दोनों ही भागे हुए थे लेकिन निरंजन शिमाली को जो है हमने कल सूरत से इसकी धर पकड़ की है और ये एम स्कीम जो थी इसमें लगभग ये अक्टूबर 2023 से चालू की गई थी जो लगभग इन्होंने जो है दस महीने के आसपास चलाई उसके बाद ये दोनों जो है भाग गए थे उन्होंने लगभग 130 करोड़ रुपया जो है वो इन्होंने रोकण से इकट्ठा किया था जिसमें लगभग अभी वापस करने के लिए छियासी करोड़ रुपया जो है मोटा मोटा तौर पे इनको अभी वापस करना है ऐसा अभी प्राइमरी पूछताछ में अभी सामने आया है इसमें टोटल रोकाणकार की जो संख्या है वो पंद्रह से ज्यादा थी और काफी ज्यादा मेजोरिटी पैसा अभी देना बाकी है तो जिसके चलते हमने गुना रजिस्टर किया था और

Uh, क्या उसका uh, इसमें दस्तावेज तैयार किए थे उसके बाद कहाँ उसने जो है प्रॉपर्टी ली है क्रिप्टो में लगाया है कहाँ लगाया है तो वो सारी चीजें जो है अभी तपास में आगे आएंगी लेकिन जो इसका एक जो जो सॉफ्टवेयर ये मेंटेन करता था जिसमें ये एंट्रिया रखता था तो उसमें लगभग जो मोटा मोटा मैंने आपको बताया कि 130 करोड़ रुपया जैसा इन्होंने जो है इकट्ठा किया था लगभग 15000 से ज्यादा रोकाणकारों से और ये रोकानकार ना सिर्फ गुजरात के थे बल्कि राजस्थान से लगते हुए जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जैसे कि बांसवाड़ा हो गया उदयपुर हो गया और महाराष्ट्र से भी कुछ लोगों से इन्होंने जो है पैसा लिया था आगी गया। आगी गया।

इस तरीके से ये जो है लालच लोगों को देता था उसके बाद इसने बहुत सारे पिरामिड लेवल के मतलब बहुत सारे लेवल इसने एमएलएम में निकाले हुए थे तो लगभग इक्कीस लेवल जैसे थे तो उसमें अपने नीचे अगर आप बीस लोगों को ऐड करते हैं तो आपको जो है डेढ़ से ढाई परसेंट के बीच में कमीशन आपको मिलेगा जो एड करवाएगा उसको तो जैसे पिरामिड स्कीम होती है उसी तरीके का इसने जो है किया और उसमें लालच इस, इसने आ, क, कुछ कमीशन का लालच देता था कुछ गिफ्ट्स का जैसे कि फोन हो गए या फिर आपके जो टूर्स हो गए तो इस तरीके के गिफ्ट्स और टूर्स और इन सब चीजों को दिखा के और कमीशन को दिखा के लोगों को जो है लालच देता था और उनसे जो है पैसे इकट्ठा कर पालनपुर नो निरंजन श्रीमाड़ी से ऑक्टोबर बेहजार तेवन आ कारनामा शुरुआत करी थी परंतु समय अंतरे तेना आ काचा चिट्ठा पुलिस जाए पंदर हजार

अपराईए